नमस्कार तुम्ही पाहताय लोकमत मुंबई सध्या निवडणुकीचा काळ आहे आणि निवडणुकीत कोणत्याही उमेदवाराला सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट जी असते ती म्हणजे नागरिकांची मतं मतदारांची मतं आणि कुर्ल्यातल्या याच नागरिकांनी चक्क मतदानावरच बहिष्कार टाकला आहे त्याच्यामागची नेमकी कारणं काय आहेत आणि कशासाठी हा बहिष्कार तुम्ही मतदानावरती बहिष्कार टाकलेला आहेत असे काही जे बोर्ड्स आहेत बॅनर्स आहेत ते कुर्ल्यात पाहायला मिळत होते नेमकं हे सगळं कशासाठी मेन लास्ट चार पाँच महीने से पानी नहीं आ रहा था इसके लिए हम लोगों ने बहुत कम्युनिकेशन किया बीएमसी से इनसे लेकिन कभी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ फिर हम लोगों ने वो चीज़ को बैनर लगाने की लगाया हमने फिर हमको मालूम पड़ा कि ये अभी इलेक्शन है तो आचार संहिता है वो हिसाब से हम लोग ये नहीं लगा सकते तो हम लोगों ने फिर वो बैनर वापस से निकाल दिया लेकिन हमारी प्रॉब्लम अब कैसे सॉल्व है वो हमको देखना है इसलिए हम लोग मीडिया से बात कर रहे हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व है आप बी एम पे प्रेशर बनाइए आप हम लास्ट छः महीने से कम्युनिकेशन कर रहे हैं पेपर लेटर सब दे रहे हैं लेकिन फिर भी हमारा प्रॉब्लम अभी तक सॉल्व नहीं हुआ और दिन के दो टैंकर तीन टैंकर हमारी सोसाइटी में आ रहे और पाँच हज़ार का पर डे का हमारा खर्चा हो रहा है और वो पानी भी बी का कैसा है कि बहुत जन बीमार भी पड़ रहे कर रहे तो ये अभी हमको सोल्यूशन चाहिए कि हमारे लास्ट छः महीने से पानी क्यों नहीं आ रहा खाली आप लोग ये हेल्प करें हमारी बस आ, आपका यहाँ का वार्ड कौन सा आता है बीएमसी का या फिर आपने किसी कॉरपोरेटर जो आपके है यहाँ के स्थानिक लोक प्रतिनिधि उनसे कुछ बात की थी क्या इस बारे में हम लोग सबसे मिल के आए हैं हमारा एल वार्ड आता है करला में हम लोग सबसे हमारे नगर सेवक है उनसे भी मिले वो भी उनकी तरफ से वो काम कर रहे हैं एल वार्ड में भी हम लोग गए तो हम लोग को यही बोला जा रहा है कि आगे काम चालू है नया प्रेशर का ऐसा कुछ हम लोग मशीन लगा रहे हैं लेकिन ये लास्ट दो तीन महीने से चल रहा है लेकिन अब तक तो कुछ काम हुआ नहीं तुम्ही काय सांगाल कारण घरात तुम्ही दिवसभर असता पाण्याची जास्त गरज आहे आणि सध्या उन्हाळ्याचा दिवस आहे तर पाणी जास्त लागतं तर तुम्ही कसं सगळं घरातली कामं पण मॅनेज करताय आता कसं करतो म्हणजे काय करतो थोड्या थोड्या टाक्यातनं वगैरे असं सा ठेवतो साठवून आणि करतो मॅनेज आणि टँकरचं पाणी येतंय ना दोन दोन टँकर कामवाल्याचे नकरे वेगळे असतात बालद्या भरून त्यांना द्यावं लागतं आम्ही बालदी भरतो आम्हाला कमरामध्ये गुट्टे गुडघ्या सगळ्यामध्ये त्रास व्हायला लागलाय टँकर ना बिलकुल छे महिने परेशान आहे रोज हम लोग राज देखते हैं कि चलो आज कुछ सोल्यूशन निकलेगा लेकिन पता नहीं पानी में कितने पैसे चले गए वो लोग बोल रहे हैं पानी का प्रेशर कम है लेकिन पता नहीं बिल्डिंग में पानी आगे तक तो इतना फोर्स से आ रहा है ना इधर आके ही अटक जाता है वो तो उन लोग को ही मालूम कि यहाँ तक आगे क्यों नहीं आ रहा है प्रेशर अभी इतना बोलने के बाद और अभी आप लोग बोल रहे हैं कि इलेक्शन में बैनर लगाया बैनर लगाया लेकिन कुछ तो होना चाहिए बैनर तो सिर्फ एक सोचा था कि चलो एक ऐसा देखने से लोग उन लोग को कुछ समझ में आएगा अगर देखो हम लोग को वोट नहीं देना है ना तो में भी भी बोल सकते हैं बैनर लेकिन अभी तो आपको कुछ करना चाहिए कि छ महीने के बाद थोड़ा तो अभी सोचो कितना पैसा गए क्या बीएमसी ये पैसा सब माफ करेगी हमको टोटल इस यहाँ पे कितने बिल्डिंग है कि जहाँ पे पानी नहीं आ रहा और कितने फैमिली सोसाइटी है हमारी सोसाइटी में एक बिल्डिंग है तो हम लोग थर्टी थ्री फ्लैट्स है थर्टी थ्री, थ्री फ्लैट के लिए थर्टी तो थ्री फ्लैट के लिए रोज के दो टैंकर आ रहे हैं उसके अलावा उसके अलावा जिसके घर पे छोटे छोटे बच्चे हैं वो बिस्लेरी का रोज का, का सौ से डेढ़ सौ रुपये का, का रोज का पानी आता है और आज की महंगाई के ज़माने में सिर्फ पानी में ही पैसा डालेंगे लोग अपने घर मुश्किल से चलाते हैं सब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते और उसमें ये पानी में इतना पैसा डालने का कितना महीना चलेगा ये कुछ तो सोल्यूशन होना चाहिए ना न मुंबईसारख्या ठिकाणी पाण्यासारख्या अगदी बेसिक गरजेसाठी सुद्धा इथे नागरिकांना लढा द्यावा लागतो आहे तुम्ही काय सांगाल किती दिवसांपासून हा सगळा प्रॉब्लेम होतो आहे आणि किती कुटुंब आहेत की ज्यांना पाण्यावासून सगळे दिवसभरातली जी कामं आहेत ती करावी लागते यहाँ पर तीनों बिल्डिंग मिला के कम से कम सौ सवा सौ फ्लैट्स रहेंगे और पिछले छः महीने से ये पोजीशन हो रही है हम लोग ने फर्दर कंप्लेंट ऑनलाइन और ऑफलाइन कम्प्लेंट्स भी हम लोग ने किए यहाँ पे ये यह आप देख सकते हो ये हमारी ऑनलाइन कम्प्लेन्स भी है साहब को भी ट्वीट किया था तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है ये कमिश्नर को भी भेजा था हम लोग ने कि उधर से भी कोई प्रॉपर जवाब नहीं आ रहा है कि क्या करना है हमारा प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बोल रहे हो और कुछ नहीं रोज हम लोग रोज हम रिमाइंडर भेज रहे हैं रोज एक एक ईमेल में रोज भेज रहे हैं हम लोग सोसाइटी वाले तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है कंप्लेंट कर रहे हैं उसका भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है हम सिर्फ टंकी टैंकर का पानी रोज मंगा रहे हैं हम लोग और सब सर्विस क्लास वाले लोग हैं यहाँ पे ये हमारे पास टैंकर के बिल्स है यहाँ पे आप देख सकते हो हम लोग मंगा रहे हैं ये तीन तीन हजार ढाई ढाई हजार रूपए की हम लोग टैंकर मंगाते हैं और ये पानी नहीं रहता है पीने के लिए भी मतलब टैंकर का पानी इतना अच्छा नहीं होता है जिसकी वजह से तीनों जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पर छोटे छोटे बच्चे सीनियर सिटीजन हैं तो उन लोगों को हेल्थ रिलेटेड भी बहुत इश्यूज़ हो गए हैं यहाँ पे और प्लस ये अफोर्डेबल भी नहीं होता है कि आप हर दिन चार पाँच हज़ार रुपये का आप खाली वाटर टैंक पानी मंगा लो उसके अलावा पीने के लिए आप बिस्लरी या फिर जो भी मिनरल्स वाटर है वो आप मंगाते हो तो हम कहीं ना कहीं मिडिल क्लास लोग हैं तो हम लोग कहाँ तक कितना खर्चा अफोर्ड करेंगे यहाँ पर तो आपके माध्यम से विनती ये रहेगी कि आप हायर अथॉरिटीज़ के पास जाके हमारे सवाल आगे रखे और हम, हमको जवाब दो, हमको इंसाफ, हमको न्याय दिला हो। आपने जो बैनर्स लगाए थे कि पाणी नाही तर वोट सुद्धा नाही पाणी नाही तर मतदान सुद्धा नाही तर हे कितपत प्रत्यक्षात उतरवणार आहात अब देखो ये कैसा है कि जैसे हमको तो आश्वासन है हमको यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर पे भी पूरा विश्वास है कि हमको लगता है कि आपके माध्यम से भी अगर बात आगे जाएगी तो ये सोल्यूशन हो जाएगा और हम लोग इतने टाइम से बिल्डिंग के लोग वोट दे ही रहे और हम हमारी इच्छा है कि हम आगे भी वोट देंगे लेकिन कैसा है कि हमारे भी तो कोई सोल्यूशन होना चाहिए हमारी भी तो कोई सुनवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए सीनियर सिटीजन है छोटे छोटे बच्चे हैं तो हम जो हम लोग का मेन अधिकार है मूलभूत अधिकार है पानी तो कम से कम हमको बी से पानी तो मिलना ही चाहिए ना हम लोग को तर कुर्ल्यातल्या नागरिकांना पाण्यासारख्या मूलभूत गरजेसाठी सुद्धा लढा द्यावा लागतो आहे त्यांना पाणी जे आहे ते मागच्या अनेक महिन्यांपासून मिळत नाही आहे त्यामुळेच त्यांनी मतदानावर थेट बहिष्कार टाकला आहे जोपर्यंत पाणी नाही तोवर मतदानसुद्धा नाही त्यामुळेच आता कुर्लेकरांचे जे काही हे प्रश्न आहेत त्यांचा जो पाण्याचा हा जो प्रश्न आहे तो कधीतरी मिटणार का किंवा या सगळ्यावरती महानगरपालिकेकडनं आता काय नेमका तोडगा काढला जातो आहे तेच पाहणं महत्त्वाचं असणार आहे लोकमत मुंबईसाठी निधी पेडणेकरचा रिपोर्ट कुर्ला